الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة فاستمع وأنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة ثلاثة أيام أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آج رجب کی دو تاریخ ہے, چاند کے حساب سے جو اسلامی کیلنڈر ہے اس کا یہ ساتواں مہینہ شروع ہوا اور اس مہینے کا نام رجب ہے. صحیح حدیث کے اندر آیا ہے کہ جب رجب کا مہینہ شروع ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا پڑھتے تھے اور وہ دعا آپ میں سے بہت سے لوگوں نے رجب کا چاند دیکھ کر پڑھ لیا ہوگا, اور ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا بھی ہو جس کے ذہن سے یہ بات اتر گئی ہو اور اب تک وہ یہ دعا نہ پڑھ سکے ہوں, تو کم سے کم اب اس دعا کو پڑھ لیجئے. وہ دعا ہے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. میں ایک مرتبہ پھر پڑھتا ہوں, جنہوں نے نہیں پڑھا ہے وہ پڑھ لیں گے. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا, رجب کا مہینہ شروع ہوتا تھا تو آپ یہ دعا پڑھتے تھے. اس دعا کا معنی مطلب میں کئی مرتبہ بتلا چکا ہوں. آج مجھے جو بات کہنی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے سیکنڈ, منٹ, گھنٹہ, دن, ہفتہ, مہینہ, سال, یہ سب اللہ نے ہی بنایا ہے, اور اللہ رب العزت نے دن جو سات بنائے ہیں, ہفتے کے جو سات دن ہیں, جیسے سال میں عید کے لیے دو دن ہیں, عید الفطر اور عید الاضحیٰ, اسی طرح سے ہفتے کی عید اللہ رب العزت نے جمعہ کو بنایا. جمعہ کو سید الایام کہا جاتا ہے, یعنی ہفتے کے ساتوں دن کے سردار جمعہ کا دن ہے. اللہ تعالیٰ نے اس دن کو مبارک بنایا, اور یہودیوں کو بھی یہ دن دیا تھا کہ تم لوگ جمعے کے دن اللہ کی عبادت کرو اور جمعے کے دن زیادہ سے زیادہ نیکی کماؤ, لیکن یہودیوں نے جمعہ کا دن نہیں بلکہ اپنے لیے سنیچر کے دن کو اختیار کیا. اسی طرح سے کرسچن نے جمعے کے دن کو نہیں بلکہ اتوار کے دن کو اختیار کیا, اور وہ لوگ چرچ میں, گرجا گھر میں جو جاتے ہیں تو اتوار کو جاتے ہیں عام طور پہ,
और इतवार ही को छुट्टी भी मनाते हैं। हमारी और आपकी शरीयत में हमारे और आपके आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक जुमे के दिन को इख्तियार किया और पसंद किया, और गोया के जुमा का दिन ये हफ्ते की ईद का दिन है। पूरे हफ्ते में ईद का एक दिन समझ लीजिए, वो आज का दिन है। जुमे के दिन की बड़ी फजीलत है। कई मर्तबा आप लोगों को मैं बतला भी चुका हूँ, मुझे आज ख़ास तौर पर इशारे में मैं एक दो बात बतलाना चाहता हूँ, आप हजरात समझने की कोशिश करेंगे। जुमे की फजीलत में से एक बड़ी फजीलत ये भी है कि एक रिवायत में आया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमे के दिन एक वक्त ऐसा आता है कि मुसलमान बंदा उस वक्त जो भी भलाई का सवाल अल्लाह से करेगा, अच्छी चीज़ अल्लाह से मांगेगा, अल्लाह ताला उसके सवाल को, उसकी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाता है। इन्ना फिल जुमाति लसाअ ला यसअलुल्लाह फीहा अब्दुम मुमिन खैरन इल्ला आताहु इय्या, ज़रूर मिलता है। वो वक्त, वो टाइम कौन सा है? बाद हजरात ने फरमाया कि जब इमाम साहब नमाज के लिए निकल आते हैं, यानी अपने कमरे से या अपनी जगह से उठकर मिंबर पर आ गए, तो वो वक्त और वो टाइम दुआ की कबूलियत का टाइम होता है। बाद हजरात ने फरमाया कि असर से लेकर मगरिब तक का जो वक्त है, वो वक्त दुआ की कबूलियत का वक्त है। इसीलिए बहुत सारे बुजुर्गान दीन जुमा के दिन असर के वक्त जब मस्जिद में आते हैं तो मगरिब तक वो बाहर नहीं निकलते, मुख्तलिफ़ औराद में, अज़कार में, तिलावत में, तस्बीहात में वो मशगूल रहते हैं, दुआएं करते हैं। बहरहाल जुमा का दिन बड़ी फजीलत वाला दिन है। इसी सिलसिले में मैंने एक रिवायत हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु से जो मरवी है, मुस्लिम शरीफ के अंदर हदीस की जो किताब है उसमें ये रिवायत मौजूद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तवज़्ज़अ, जिस शख्स ने वज़ू किया, जिसने वज़ू किया, व अहसनल वज़ूआ, और बढ़िया से वज़ू किया। ऐसा नहीं कि जल्दी जल्दी में वज़ू कर लिया, कहीं सूखा रह गया, कहीं पानी लगा, कहीं पानी नहीं लगा, नहीं, बल्कि बढ़िया से सुन्नत का लिहाज करके, मुस्तहबात का ख्याल करके, जैसे वज़ू करना चाहिए बिल्कुल ठीक से वज़ू किया। और अगर गुस्ल कर लिया जुमे के लिए, तो कोशिश ये करे कि जब गुस्ल किए हैं तो गुस्ल के साथ साथ वज़ू भी कर लिया, और उसी गुस्ल वाले वज़ू से जुमे के लिए आ जाए। तो बहरहाल रिवायत में, मुस्लिम शरीफ की रिवायत में बतला रहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने वज़ू किया, फअहसनल वज़ूआ, और बढ़िया से, अच्छा तरीके से वज़ू किया, सुम्मा अतल जुमा, फिर वो जुमा में आया, जुमे की नमाज के लिए आया। बाद में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फस्तमा, जब इमाम साहब खुतबे के लिए मिंबर पर चले गए, इदा खरजल इमाम फला सलाता वला कलाम, इमाम साहब जब मिंबर पर खुतबे के लिए आ गए तो अब कोई बातचीत नहीं है। बातचीत तो दूर की बात, इमाम साहब अगर खुतबे पर चढ़ गए, मिंबर पर आ गए खुतबा देने के लिए, और उस वक्त अगर कोई मस्जिद में आता है तो उसके लिए सुन्नत पढ़ने की भी इजाज़त नहीं। अब सुन्नत नहीं पढ़ना है, खुतबा होगा, उस खुतबे को सुनना है, चाहे आप उस खुतबे को समझें या ना समझें। जैसे नमाज में कुरान की तिलावत होती है, इदा कुरिया अल कुरान फस्तमिउ लहु व अनसितु,
जब कुरान पढ़ा जाए तो तुम उसको गौर से सुनो और खामोश रहो। ये जो सूरे ये कुरान की जो ये आयत है सूरे आराब की गालिबन, इस आयत के सिलसिले में मुफस्सिरीन किराम ने यह भी लिखा है कि इस आयत का ताल्लुक नमाज की किरात के साथ भी है, यानी जब नमाज में इमाम साहब तिलावत करने लगे तो तुम खामोश रहो, और इस आयत का ताल्लुक खुतबे के साथ भी है। खुतबे को भी कुरान कहा गया है इसलिए कि खुतबा में कुरान की आयत भी पढ़ी जाती है। तो बहरहाल कुरान की इस आयत से पता चलता है, और जो रिवायत मैंने पढ़ी हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुस्लिम शरीफ की रिवायत, उससे भी ये पता चलता है कि जब इमाम साहब खुतबा देने लगे तो हमारा और आपका काम है फस्तमा, उसको गौर से सुनो। समीआ यस्माउ, इसके माने आता है सुनना, लेकिन यहाँ ये नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ वर्ड को बढ़ाकर फस्तमा इस्तिमा यानी गौर से सुनना, ध्यान से सुनना, और सुनना ही नहीं, आगे फरमाया वह अनसता बिल्कुल खामोश रहे, उस वक्त कोई बातचीत ना करे। बल्कि रिवायत में आगे आया कि अगर किसी ने कंकर को पत्थर को अपने हाथ से हटाया, सामने में रेत था बालू था, खुतबा के वक्त उसको झाड़ना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि अगर कोई बात कर रहा था तो उसको अपनी जबान से उसको खामोश रहो ये भी नहीं कहना है, खुद भी बातचीत नहीं करनी है, और अगर खुदा न खास्ता कोई बातचीत खुतबे के वक्त कर रहा है तो उसको ज्यादा से ज्यादा किसी तरह आंख के इशारे से मना कर दो, हाथ से उंगली के इशारे से मना कर सकते हो कर दो, लेकिन ध्यान तवज्जो और कान खुतबे की तरफ रहना है, अपनी जबान से भी नहीं कहना है कि खुतबा हो रहा है तुम खामोश रहो, नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन तवज्जा फअहसनल वुजूआ, जिसने वुजू किया और बढ़िया से वुजू किया, बिल्कुल ठीक से वुजू किया, थुम्मा अतल जुमा, फिर जुमे की नमाज के लिए मस्जिद में आया, आगे फरमाया फस्तमा, इमाम साहब के खुतबे को गौर से ध्यान से तवज्जो देकर सुना, व अनसता और खामोश रहा, बातचीत नहीं किया, फालतू बेकार बात नहीं, बेकार काम नहीं किया, किसी और काम में मशगूल नहीं हुआ। गुफिरा लहू मा बैनहू व बैनल जुमा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस दिन और अगले जुमे के दिन जितना गुनाह होगा, यानी खास तौर पे जितना गुनाह सगीरा होगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ये दो तीन अमल की वजह से पूरे हफ्ते के सारे गुनाह को माफ कर देगा, सारा गुनाह माफ हो जाएगा। रिवायत में मुस्लिम शरीफ की रिवायत में आया व ज़ियादतु सलासति अय्याम, मजीद तीन दिन, यानी सात दिन तो ये हुआ और तीन दिन, गोया के मुकम्मल दस दिन। अगर हमसे और आपसे कोई गुनाह हो गया, गुनाह सगीरा का सरजद इर्तिकाब हो गया, तो इन दस दिनों के तमाम गुनाह सगीरा को अल्लाह ताला माफ फरमा देगा। ये जुमे का दिन है, सय्यदुल अय्याम है, जुमे के दिन का हमको और आपको एहतमाम करना चाहिए। होता यह है कि आम तौर पे हमारे नौजवान जो इस्लाम नगर वगैरह जाते हैं, आज माशाल्लाह वहाँ की कमेटी ने, वहाँ के लोगों ने आज के मार्केट को छुट्टी का दिन रखा। छुट्टी का ये मतलब नहीं था कि घर में जाकर सो जाना है, टेलीविज़न में या सोशल मीडिया पर या और किसी काम में मशगूल होना है, जुमे का दिन था, थोड़ा सा वक्त निकालते, पहले गुस्ल कर ले और गुस्ल करके जल्दी से जल्दी जुमे में आने की कोशिश करनी चाहिए। अफसोस होता है, मैंने कई मर्तबा कई तरीक़ों से कहा कि मुसलमानों यह अल्लाह की एक बड़ी नेमत है जुमे का दिन, हमको और आपको अल्लाह ने दिया है। जुमे के दिन के बारे में ये भी आता है, हज़रत इराक़ इब्ने मालिक रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े सहाबी थे,
जब वो जुमे की नमाज पढ़ लेते, जुमे की नमाज पढ़ने के बाद मस्जिद के दरवाजे पर जाते और वहां जाकर कहते थे कि ऐ अल्लाह इन्नी अजबतु दावतक, अल्लाहुम्मा इन्नी अजबतु दावतक वसल्लैतु फरीदतक, ऐ अल्लाह मुअज्जिन ने जुमे की में आने की दावत दी, मैंने उस दावत को कबूल किया, मस्जिद में आया, वसल्लैतु फरीदतक, ऐ अल्लाह आपने जो जुमे की नमाज को फर्ज और वाजिब किया था मैंने उसको भी अदा कर दिया, मैंने नमाज भी पढ़ ली, वंतशरतु, और ऐ अल्लाह आपने कहा है कि इदा कुदियतिस सलात फंतशिरु फिल अर्द, जब नमाज मुकम्मल हो जाए तो तुम लोग कारोबार के लिए, बिजनेस के लिए, नौकरी चाकरी के लिए, ड्यूटी के लिए जमीन में फैल जाओ, ऐ अल्लाह मैंने नमाज पढ़ ली और अब मैं कारोबार के लिए, बिजनेस के लिए अब मैं जा रहा हूँ, आपने ऐसा ही हुक्म दिया, फरजुकनी, ऐ अल्लाह आप मुझको रिस्क अता कीजिए, मेरे कारोबार में बरकत दीजिए, इसलिए कि आप बेहतरीन रिस्क देने वाले हैं, फइन्नका खैरुर राज़िकीन, आप बेहतरीन रिस्क देने वाले हैं। बुजुर्गों ने लिखा है, तफसीर इब्ने कसीर तफसीर की एक किताब है उसमें ये बात लिखी हुई है कि जुमे की नमाज के बाद जो कारोबार किया जाता है, जो बिजनेस और तिजारत की जाती है, अल्लाह ताला उस कारोबार में 70 गुना बेशी अल्लाह बरकत दान करता है, 70 गुना ज्यादा अल्लाह ताला बरकत देता है। तो जुमे का दिन है, हमको और आपको थोड़ा एहतमाम और ख्याल रख के और मस्जिद में आने की कोशिश करनी चाहिए। जुमे के दिन अल्लाह अगर तौफीक दे तो कम से कम सूरह कहफ की तिलावत करें, बड़ी फजीलत है। हर एक के सोशल मीडिया में, व्हाट्सएप पर, इस पर, उस पर, तकरीबन हर जुमा ये मैसेज आता है। अल्लाह ही बेहतर जानता है, अच्छा गुमान रखना चाहिए। हमारे नौजवान सूरह कहफ की तिलावत करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ कुछ नवाफिल का, नफल नमाज पढ़ने का अल्लाह तौफीक दे, सलातु तस्बीह का, और कम से कम बुजुर्गों ने लिखा है कि कम से कम जुमे के दिन 300 मरतबा दुरूद शरीफ, अल्लाह तौफीक दे तो 1000, और अगर इतना भी नहीं हो सकता है, फजाइल आमाल में मुझे याद आ रहा है शेख ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि जुमे के दिन कम से कम 300 मरतबा दुरूद शरीफ तो जरूर पढ़ो, जुमे के दिन दुरूद शरीफ पढ़ने का सवाब बेशी होता है। लेकिन हमारा और आपका हाल तो ये होता है कि इमाम साहब खुतबे के लिए आ जाते हैं, हम अपनी घड़ी को घर में देखते रहते हैं कि 12:30 बज गया, अब खुतबे की अजान हुई होगी, अब चलो जल्दी से मस्जिद जाएंगे, किसी तरह से आते हैं और 2 रकात नमाज पढ़ते हैं, दुआ करना भी मुश्किल, और उसके साथ साथ बाहर निकल जाते हैं, ऐसा नहीं कि घर चले जाते, सेहन में जाकर गप्पे मारते हैं। अल्लाह के बंदे, जब 1 हफ्ते में हम और आप हफ्ते की ईद मनाने के लिए आए हैं तो 2-4 मिनट रुक कर सुन्नत पढ़ लें, सुन्नत पढ़ने के बाद मस्जिद से निकलें, थोड़ा 2-4 भाइयों से मुलाकात हो जाएगी, खैर खबर भी मालूम हो जाएगा, हम और आप जुमे का जो एहतमाम करना चाहिए, जो ख्याल करना चाहिए नहीं करते हैं। अल्लाह की ये नेमत है, कहीं ऐसा ना हो कि ये नेमत हम और आप इस नेमत से महरूम कर दिए जाएं, हम इसकी कदर नहीं करेंगे, अल्लाह ना करे अल्लाह ताला हमको कोई ऐसी बीमारी दे दे, ऐसा माजूर बना दे कि हम जुमे के लिए भी मस्जिद में ना आ सकें। इसलिए जो हजरात यहाँ मौजूद है, अपने दोस्तों से, अपने साथियों से इस बात को उन लोगों तक पहुँचाएँ और जुमे के दिन पहले आने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल